हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं तुहिन एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल सर्विस एंड ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग। तो मेरा आज का जो वीडियो है ये है डेल्फी इंजेक्टर से एयर बिल्डिंग करने के ऊपर। तो एक्चुअली क्या होता है, उस फ्यूल पंप और इंजेक्टर को सर्विस करने के बाद आप जब गाड़ी में उसको लगाते हो तो उसका उस कंडीशन में गाड़ी को स्टार्ट करने में बहुत सारा दिक्कतें आता है। तो आप नॉर्मल तरीके से इसको एयर ब्लीड करते हो, एयर ब्लीड भी होता है, लेकिन गाड़ी एक बार स्टार्ट होने के बाद फिर बंद हो जाता है और गाड़ी स्टार्ट नहीं होता है। बहुत सारे तकलीफ़ें होता है। फिर उसके बाद शायद गाड़ी स्टार्ट होता है और नहीं तो इंजेक्टर लॉक हो जाता है। तो मैं एक प्रोसीड्योर दिखाऊंगा, जिस प्रोसीड्योर से आप अगर ये इंजेक्टर से एयर ब्लीड करेंगे तो प्रॉब्लम नहीं होगा। तो आइए पहले हम दिखा देते हैं किस तरीके से आपको इस इंजेक्टर से एयर ब्लीड करना है। तो दोस्तों, डेल्फी इंजन को स्टार्ट करने के लिए पहले आप ये जो फिल्टर रहता है उसके ऊपर जो फीड पंप रहता है, इस फीड पंप को पहले आप पंप कीजिए और यहाँ पे जो फ्यूल लाइन है हाई प्रेशर पंप के ऊपर, इस फ्यूल लाइन को पहले खोल दीजिए और पंप कीजिए। तो इस तरीके से पंप करने से आपका जो लाइन में एयर है उस एयर यहाँ से बाहर आ जाएगा। उसके बाद आप क्या करना है, आपको क्या करना है, ये जो फ्यूल पंप के नीचे जो आईएमबी का कापलर लगा हुआ है, ये जो कापलर है आईएमबी का, इस कापलर को खोल देना है आपको। और उसके साथ साथ आपको ये इंजेक्टर का कापलर भी खोल के रखना है। और यहाँ का जो हाई प्रेशर लाइन है इसको भी खोल के रखना है। और उसके साथ साथ ये जो कॉमन रेल होता है, इस कॉमन रेल का ये जो इंजेक्टर का लाइन है, इस इंजेक्टर का लाइन को टाइट दे दीजिए और इसको ढीला रखिए जो फ्यूल पंप से आ रहा है। अब इस कंडीशन में गाड़ी को क्रैंक करना है। तो फ्रेंड, यहाँ पे अगर आप क्रैंक यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ से आप देख सकते हो ये फ्यूल आ रहा है। तो इस कंडीशन में आपको ये टाइट कर देना है। क्रैंक अब इसको टाइट करने के बाद अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो इसका यहाँ से इससे तो हवा निकल गया, ये टाइट कर देते हैं और इसके साथ ये दो खुला है। क्रैंक ओके, तो इसका भी ये तीनों से तो एयर ब्लीड हो गया। अब क्या करना है, एक एक को इंडिविजुअली आपको प्रेशर हाई करना है और हाई करने के साथ साथ एयर को ब्लीड करना है। क्रैंक अब इसका जो आईएमबी है, आईएमबी को लगा देते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आईएमबी को लगा दिया और उसके साथ साथ यहाँ पे जो हाई प्रेशर लाइन है, हाई प्रेशर लाइन में प्रेशर भी हाई है। तो इस कंडीशन में आप कापलर को लगाइए और स्कैनर मशीन आपके पास है तो एक बार एक्चुएशन टेस्ट कर लीजिए। उससे क्या होगा, जो इंजेक्टर है, इंजेक्टर के जो लॉक होने का चांसेस रहता है वो नहीं रहता है। तो मैं तो इसका जो एक्चुएशन टेस्ट है, एक्चुएशन टेस्ट कर लिया और कापलर को भी लगा दिया। तो अब आपको क्या करना है, क्रैंक करने से गाड़ी स्टार्ट हो जाएगा। और एक बात याद रखना, गाड़ी स्टार्ट हो जाने के बाद अगर आप 2 या 3 हज़ार आरपीएम के आसपास
इसका आरपीएम जो है ये ना रखेंगे तो आपका गाड़ी बंद हो जाएगा, और बंद हो जाने से आपका गाड़ी दोबारा स्टार्ट नहीं होगा। तो ये ध्यान में रखना ज़रूरी होता है। क्रैंक, तो ये जो आरपीएम है, सो गाइज़, आपका गाड़ी स्टार्ट हो जाने के बाद आप 2 या 3000 आरपीएम में इसको पकड़ के रखिए 2 या 3 मिनट तक, नहीं तो आपका गाड़ी फिर से बंद हो जाएगा और दोबारा स्टार्ट नहीं होगा और इंजेक्टर लॉक हो जाएगा। तो वही मैं कर रहा हूँ, इसको 2 या 3000 आरपीएम में पकड़ के रखा कुछ देर तक। अब इसको रिलीज़ करके देखता हूँ कि ये आइडियल कंडीशन में आया है या नहीं। सो गाइज़, ये आइडियल कंडीशन में आ चुका है। और कुछ प्रॉब्लम भी नहीं हो रहा है, गाड़ी नॉक भी नहीं कर रहा है। तो दोस्तों, ये जो मैं इन्फॉर्मेशन दिया आपको एयर बिल्डिंग के बारे में, ये आप लोगों को शायद काम में आ सकता है। तो दोस्तों,